दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है, जब आपने नया फ़ोन खरीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे धीरे आवाज़ कम हो चुका है। तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना, डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में। वे करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं, या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं तो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना, वो 500 गुना तेज आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, बिल्कुल आपका फ़ोन का स्पीकर जो है ना, बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर में खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। वह सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और गाइज कंटिन्यू इस वीडियो को बताते हैं किस तरीके से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को इंक्रीज कर सकते हो, सेव कर सकते हो। तो उसके लिए दोस्तों होता क्या है, दोस्तों हम सबके फ़ोन के अंदर जब नया फ़ोन होता है उस समय तो आवाज़ सही से बजता है, लेकिन धीरे धीरे आपका फ़ोन पुराना होता है, वैसे वैसे आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ कम हो जाता है। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन के मेन सेटिंग को ओपन कर लेना है। जब मेन सेटिंग को ओपन करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ मीडिया वॉल्यूम का सेटिंग है, इसको ये कम होता है तो आपको इस तरीके से बढ़ा घटा लेना है अपने से। जितना आपको चाहिए उतना बढ़ा लीजिए, उतना घटा लीजिए। तो यहाँ पे ये कम हो जाता है, इस तरीके से आपका वॉल्यूम जो है यहाँ कम हो जाता है, तो आपको यहाँ पे बढ़ा लेना है। ठीक है, यहाँ पे पहला सेटिंग। उसके बाद दोस्तों यहाँ वॉल्यूम बटन में इस पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे चेक कर लेना है कि आपका फोन यहाँ मीडिया वॉल्यूम पे है तो ठीक है, रिंगटोन वॉल्यूम पे होगा तो आपको मीडिया वॉल्यूम पे कर लेना है। यहाँ पे दूसरे नंबर का सेटिंग। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग है एडिशनल सेटिंग, इस पे आपको क्लिक करना है। जब इस पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग है एक्सेसिबिलिटी, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा मोनो ऑडियो। देखिए दोस्तों, आपके फोन के अंदर ये मोनो ऑडियो वाला सेटिंग बंद होता है, इसको सिर्फ ऑन कर देना है। जब आप इसको ऑन कर देंगे तो आपके फोन का आवाज है ना 100% बढ़ जाएगा। उसके बाद उसने यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है। अगर अभी भी आपका फोन का आवाज नहीं बढ़ रहा है तो हो सकता है दोस्तों आपके फोन के स्पीकर में यहाँ पे डस्ट या कचरा घुस जाता है। तो आपके घर पे सुई या अल्पिन होगा तो आपको एक तरह ले लेना है और इस तरीके से आपको अपने फोन के स्पीकर में लगाकर साफ कर लेना है। ठीक है, इस तरीके से जब आप अपने फोन के स्पीकर में लगा के साफ करेंगे तो आपका फोन का स्पीकर का आवाज सही से बजना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों अगर दोस्तों अभी भी अगर आपका फोन का आवाज नहीं बज रहा है तो आपको करना क्या होगा, आपको अपने फोन के प्ले स्टोर पे आना है। वहां पे एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा, जिस एप्लीकेशन का नाम है सुपर वॉल्यूम बूस्टर। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद डाउनलोड करने के बाद दोस्तों यहाँ पे बटन है ऑन हो, इसको ऑन हो जाता है ऑटोमेटिक। आप यहाँ से 125%, 150%, 175 मैक्स नहीं करना है। मैक्स पे करेंगे आपके फोन का आवाज स्पीकर का फट जाएगा। तो दोस्तों अगर आप अपने फोन के अंदर ये चारों सेटिंग को इनेबल कर लेते हैं तो आपके फोन का आवाज है ना वो 110% बढ़ जाएगा। तो दोस्तों हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे। हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ, नई वीडियो।